हेलो दोस्तों, मेरा नाम रमेश महातो है। आज हम आपको अपना नया माइक दिखाने वाला हूं और बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों, मैंने अभी एक माइक लिया हूं और आज हम इसे यूज करके आपको साउंड क्वालिटी बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। ये रहा माइक, देखने में काफ़ी सिंपल है और क्लीन है। मैं इसे अभी यूज कर रहा हूँ ताकि आपको रियल साउंड सुनने को मिले। बिना माइक के बोल रहा हूँ और अब मैं माइक यूज करके बोल रहा हूँ। आप खुद देख सकते हैं डिफरेंस, साउंड ज़्यादा क्लियर। मेरे एक्सपीरियंस से ये माइक काफ़ी अच्छा है। अगर आप ब्लॉग, यूट्यूब वीडियो या रील बनाते हो तो ये माइक आपकी आवाज़ को प्रोफेशनल बना देता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सपोर्ट ही मुझे आगे बढ़ने की ताकत देता है। मिलते हैं अगले वीडियो पर।